अस्सलाम वालेकुम भाई, सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। भाईजान ये भाई हमने राणा फ्रीज से लिया है बकरा 55,000 का और माशाल्लाह दूसरा बकरा राणा गुलाम फ्रीज से लिया है। तो माशाल्लाह बकरे अच्छे आए हुए हैं। जिस भाई को चाहिए बरकत गोड फार्म से इनका आड़त है। तो जिस माशाल्लाह यूट्यूब पे भाई का चैनल अच्छे भाई हमारे यहाँ और हमारे बरकत गोड फार्म मुल्तान विजिट करें और सब्सक्राइब करें। मैं क्यों मेरी आवाज़ कट रही है भाई से पहली दफ़ा मिल रहा हूँ रात दिन। हाँ भाईजान अस्सलाम वालेकुम। तो खबर है मैं 10 जिले बकर मंडी तरागले वो मेरे 9 नंबर है और प्लान भी वो कुर्बानी को मच्छी शेरले मारा रहा वाला शेरले में वो तो दे होडी बेसी और शेरले खदे और पगा दो दे ना वो या तेज रमा फिर स्टेटस और मैं वाला वो ना सीधा पावे कुछ जब वाह और बकर मंडी और दे आड़ा दे तीन दे मून